करते हैं गाड़ी के स्पीकर्स किस तरह से काम कर रहे हैं। न्यू किया सेल्टोस में स्पीकर्स का टेस्ट करते हैं। बोस के स्पीकर्स इस गाड़ी में दिए हुए हैं। हमारे पास आज GTX वर्जन है, डीजल ऑटोमेटिक। अब इसकी वॉइस कुछ सुनते हैं कि कैसी आ रही है यार। यहाँ से गाड़ी का कुछ अब वॉल्यूम अप एंड डाउन कर सकते हो। यू कैन सेट दैट, वेरी स्मार्ट फीचर इन दैट। Ladies and gentlemen, you are not ready for this. परदेसी नू तैन नित दा रोना पै जाऊगा, नाल रंजेती जोगी दे तैनू जोगण होना पै जाऊगा। Get ready. कैसे लगा गाड़ी का साउंड कमेंट करके जरूर बताना। इन द न्यू किया सेल्टोस, कीप फॉलोइंग गाइस।